Hi everyone, so today we are going to start a new poem of your ICSE class 10th treasure trove. Okay, basically the last poem of your treasure trove. Okay, so this is the last poetry of your treasure trove. That is, the name of the poem is 9 Gold Medals. Okay, so the name of the poem is 9 Gold Medals, which is written by David Roth. Who is the writer of this poem? David Roth. Okay, so what can you say about the title? What can you predict about the title? 9 Gold Medals. What will be all about in this poem? 9 Gold Medals. A very strange title, right? Did you ever see 9 Gold Medals? Like means any, like if I say there will be a race, there will be a race, and each and every one will got one gold medal. What will be your reaction? Your reaction will be so much like strange, right? Because this is the rule of the game of any Olympic, that in a game there will be one winner only. Okay, there should be one winner only, and to that winner we have to give the gold medal, right? Now there are 9 gold medals. What can you say about it? This is one of the most interesting poem, okay, by David Roth. So let's see and discuss about the poem. Okay, so let's see the table of content. We're going to do introduction to the poet, first of all. Then we're going to see summary of the poem. Then stanza by stanza explanation of the poem we are going to do. Right, and at the last we're going to do one question. Okay, we're going to see one question which is of 5 marks. It means you have to elaborate your answer, isn't it? 5 marks means the answer should be weighted. Okay, the answer should have some weight. Okay, so this was your table of content. Okay, let's see about the poet. So David Roth is an American rock vocalist, songwriter, actor, author, and radio personality. He is the lead singer of the famous hard rock band Van Halen, and is also a successful soloist. What they are saying, David Roth is an American poet. Who is David Roth? He is an American rock vocalist. Okay, rock vocalist means he used to sing. Songwriter who used to write the songs, isn't it? Very simple. Actor, author, and radio personality. What do you mean by radio personality? The person who used to come on radio. Isn't it? That person is known as the radio personality, right? And he's the lead singer of the famous hard rock Van Halen. This is... What's happening? Okay. This is the name of a rock... this is the name of a rock band. Okay, a group of rock band. So among that group of rock band, he is the main leader. Okay, he is the main leader of rock of the Van Halen. So he is the main and the mandatory leader. He's the mandatory, you could say he's the main person in the Van Halen. Okay, Van Halen is the name of a rock band. Okay, and he's also a successful soloist. Okay, soloist means who used to sing solo, akela gana, right? Akele jo gaate hain. So this is the introduction. Ye pura introduction ho gaya David Roth ke baare mein. Okay, let's take a introduction to the poet. Okay, poem kya kehna chahti hai? Main pehle se ek summary bata deta hu. We are going to see a summary. Summary ko dekhne wale hain hum. ठीक है, अब सबसे पहले रिकॉल करो, रोमांसिसाइज द नेम ऑफ द पोएम. क्या है
9 गोल्ड मेडल्स राइट। 9 गोल्ड मेडल्स का मतलब क्या है? 9 गोल्ड मेडल्स मतलब बहुत स्ट्रेंज है। ओके, तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे 9 प्लेयर्स होते हैं। ओके, यहाँ पे एक रेस हो रही होती है, एक रेस होती है यहाँ पर। इस पोअम में क्या कहा गया है, इस पोअम में एक रेस होती है, और उन रेस में कितने प्लेयर्स होते हैं? नाइन प्लेयर्स होते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 नौ प्लेयर्स होते हैं। तो क्या कर रहे होते हैं यहाँ पे, रेस कर रहे होते हैं। जब रेस करने की बारी आती है तो सबसे छोटा प्लेयर, सपोज ये जो 9th प्लेयर है सबसे छोटा है, जैसे मैंने ब्लू ग्रीन कलर किया है, सबसे छोटा है। ओके, तो ये गिर जाता है, रेस कर रहे होते हैं ये लोग, तो ये जो प्लेयर होता है ये गिर जाता है। ओके, ये अपने ट्रैक पर गिर जाता है। सबसे पहले सब अपने अपने ट्रैक पे खड़े होते हैं रेस करने के लिए, क्योंकि रेस यहाँ पे चल रही होती है। यहाँ पे क्या हो रहा है, ऑब्वियसली 9 गोल्ड मेडल्स, मेडल्स इज एसोसिएटेड विद ओलंपिक राइट, ओलंपिक होगा तभी तो मेडल्स मिलेंगे। तो ये तो आई कैचिंग टाइटल है कि यहाँ पे कोई ओलंपिक हो रहा होगा, कोई गेम हो रहा होगा, तो यहाँ पे रेस हो रही होती है, यहाँ पे रेस हो रही होती है ऑफ 9 पीपल्स की यहाँ पे रेस हो रही होती है। और जब 9 प्लेयर्स जो होते हैं, 9 जो रेसर्स होते हैं रेस करने के लिए आ रहे होते हैं, रनर्स, जो 9 रनर होते हैं वो अपने अपने ट्रैक पे खड़े हो जाते हैं। सपोज ये 9 ट्रैक्स हैं, सो सब अपने अपने ट्रैक पे एक एक बंदा खड़ा हुआ है, भाई एक पर्सन खड़ा हुआ है। तो यहाँ पे क्या हो रहा होता है, जैसे ही सब भागने का टाइम आता है, जैसे ही सबके रनिंग करने का टाइम आता है, तो सबसे छोटा जो प्लेयर होता है वो गिर जाता है। ओके, सबसे छोटा प्लेयर गिर जाता है, जिसकी वजह से वो चल नहीं पाता है। ओके, और वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है, उसके अंदर एक लाइक एक ऐसे एक इमेजिनेशन आ जाती है, इमेजिनेशन नहीं, एक एक मतलब एक ऐसी थिंकिंग आ जाती है कि अब मैं इस गेम को नहीं जीत पाऊंगा, मतलब मेरी जितनी भी मेहनत है, जितने भी मैंने मेहनत किया है पूरे साल, अब मैं मेरी जितनी मेहनत वो सब बर्बाद हो गई, इट इज़ ऑल ड्रीम। ओके, तो ये देखकर क्या होता है, जब वो सबसे छोटा स्मॉलेस्ट पर्सन गिर जाता है ट्रैक पर, उसे देखकर बाकी के जो लोग होते हैं, बाकी के जो 8 पीपल होते हैं, कि बाकी के जो 8 पीपल होते हैं वो सब जाते हैं उस पर्सन के पास, और उस पर्सन को उठाकर लाते हैं। दे वर जस्ट गोइंग हैंड बाई हैंड, ओके, हैंड बाई हैंड चलते हैं वो लोग एक दूसरे का हाथ पकड़ कर, देवर रनिंग, देवर वॉकिंग। ओके, और वो जो रेस होती है वो और भी ज़्यादा ईजी हो जाती है उन लोगों के लिए। ओके, तो यहाँ पे क्या दिखाया गया, यहाँ पे दिखाया गया कि ये पोम की थीम क्या है, पहले ये देखते हैं। इट्स पोम की, दिस पोम इज टोटली अबाउट, इट्स स्पोर्ट्समैनशिप। इसकी इस पोम की जो थीम है वो क्या है, इट्स स्पोर्ट्समैनशिप। ये पोम टोटली किसके बारे में, स्पोर्ट्समैनशिप के बारे में। स्पोर्ट्समैनशिप क्या होता है, व्हाट इज स्पोर्ट्समैनशिप, नाउ द क्वेश्चन अराइजेस, स्पोर्ट्समैनशिप होता क्या है। स्पोर्ट्समैनशिप मतलब जब आप लाइक जब आप कोई एक स्पोर्ट्स होके एक स्पोर्ट्स होके आप दूसरे अपोजिट अपने अपोजिट टीम मेंबर की अगर आप जब मदद करते हैं तब आप उस चीज़ को कहते हैं स्पोर्ट्समैनशिप। ओके, बींग अ मेंबर ऑफ एन अपोजिट टीम, यू आर हेल्पिंग दैट अपोजिट टीम। ओके, यू आर हेल्पिंग टू योर अपोजिट टीम, दैट थिंग, दैट हेल्प इज नोन एज स्पोर्ट्समैनशिप। ठीक है, तो ये पूरी पोम एक थीम पे आधारित है जिसका जो है स्पोर्ट्समैनशिप राइट। अब यहाँ पे जब वो लोग एक दूसरे का हाथ पकड़ कर चलते हैं तो बैनर पे लिख कर आता है स्पेशल ओलंपिक लिख कर आता है उस बैनर पे। ओके, एंड यही हमारी पूरी समरी है, इंट्रोडक्शन नहीं, एक्चुअली हम इसे समरी कहेंगे। ओके, कि कैसे क्या है, बस इसकी थीम याद रखना, इसकी थीम है स्पोर्ट्समैनशिप।
इसकी थीम को आपने याद रखने की ज़रूरत है. ओके सो विदाउट वेस्टिंग नो मोर टाइम लेट गेट स्टार्टेड विद आर पोएम. ओके सो लेट गेट स्टार्ट विद द पोएम. सो पोएम हमारा फर्स्ट स्टैंजा कह रहा है द एथलीट्स हैड कम फ्रॉम सो मैनी कंट्रीज टू रन फॉर द गोल्ड फॉर सिल्वर एंड ब्रॉन्ज मैनी वीक्स एंड मंथ्स इन ट्रेनिंग ऑल बिल्डिंग अप टू द गेम्स. यहाँ पे क्या आ रहा है, बहुत सारे एथलीट्स आए थे डिफरेंट कंट्रीज से बहुत सारे एथलीट्स आए थे. किस लिए? गोल्ड सिल्वर और ब्रॉन्ज के मेडल्स को जीतने के लिए. गोल्ड सिल्वर और ब्रॉन्ज के मेडल्स को जीतने के लिए बहुत सारे एथलीट्स का मतलब यहाँ पे होता है प्लेयर. बहुत सारे प्लेयर आए थे क्या करने के लिए, बहुत डिफरेंट कंट्रीज से बहुत सारे प्लेयर्स आए थे गोल्ड सिल्वर और ब्रॉन्ज के मेडल्स को जीतने के लिए. ठीक है. मैनी वीक्स एंड मंथ्स इन ट्रेनिंग ऑल बिल्डिंग अप टू द गेम. कई महीनों और सालों की मेहनत के बाद वो लोग अब इस रेस में खड़े हुए थे. ऑल बिल्डिंग अप टू द गेम्स का मतलब है अब इस रेस में खड़े हुए थे. ओके जो एथलीट्स हैं वो बहुत सारे कंट्रीज से आए हैं, वर्ल्ड की सारे वर्ल्ड की जितनी भी कंट्रीज हैं सब में से सब एथलीट्स आए हैं इस ओलंपिक में पार्ट लेने के लिए. ओके और सब महीनों और सालों की मेहनत के बाद आए हैं. वीक्स एंड मंथ्स का मतलब यहाँ पे हो गया हफ्तों और महीनों की ट्रेनिंग के बाद आए हैं. ट्रेनिंग का मतलब यहाँ पे क्या है, ट्रेनिंग मतलब एक प्रैक्टिस करना, राइट. यहाँ पे वीक्स और मंथ्स की प्रैक्टिस करने के बाद जो है बहुत सारे लोग बहुत सारे एथलीट्स आए हैं इस गेम में इस रेस में पार्टिसिपेट करने के लिए. आई होप फर्स्ट स्टैंजा इज क्लियर टू यू, राइट. लेट्स मूव टू द नेक्स्ट स्टैंजा. ऑल राउंड द फील्ड स्पेक्टेटर्स वर गैदर्ड चीयरिंग ऑन ऑल द यंग वुमेन एंड मैन. यहाँ पे क्या है, ऑल राउंड द फील्ड स्पेक्टेटर्स वर गैदर्ड. ऑल राउंड द फील्ड जैसे कि ये फील्ड है, व्हाट अ फेमस ड्राइंग आई एम हैविंग. जैसे कि ये फील्ड है तो इसके चारों तरफ एक बाउंड्री नहीं होती है क्रिकेट. जस्ट इमेजिन, जस्ट पॉन्डर अबाउट द क्रिकेट. क्रिकेट के बारे में सोचो. क्रिकेट यहाँ पे क्रिकेट होती है और यहाँ पे स्पेक्टेटर्स बैठे होते हैं. स्पेक्टेटर्स का मतलब होता है जो देखने आए हैं गेम को, जो देखने आए हैं. पीपल हु केम टू विजिट द गेम. और विजिट की जगह आप कर सकते हैं सी वॉच. ओके वॉच द गेम. सो स्पेक्टेटर्स का मतलब यहाँ पे ये होता है वो लोग जो गेम को देखने आए हैं. ओके तो वो चारों तरफ बैठे होते हैं. स्पेक्टेटर्स जो होते हैं वो चारों तरफ बैठे होते हैं. चेयरिंग ऑन ऑल द यंग वुमेन एंड मैन मतलब सब उन यंग और वुमेन यंग मैंस और वुमेन्स को चेयर कर रहे होते हैं. चेयर समझते हो ना, चिल्लाते हैं ये इस तरीके से, बहुत हाथ वेव करते हैं. दे वर वेविंग देयर हैंड्स, राइट. तो सब अपने हाथ को इस तरीके से वेव कर रहे हैं दोनों हाथों को और चिल्ला रहे हैं. ओके अपनी रिस्पेक्टिव टीम्स के लिए. देन द फाइनल इवेंट ऑफ द डे वॉज अप्रोचिंग द लास्ट रेस अबाउट टू बिगेन. और फिर लास्ट जो है लास्ट टीम लास्ट रेस की बारी आ जाती है. ओके लास्ट रेस शुरू होने में कुछ ही देर थी. जो फाइनल इवेंट था उसका दिन आ जाता है. फाइनल इवेंट का दिन आ जाता है. देखो ये जो रेस वगैरह होती है ना स्कूल्स में तो एक ही दिन की होती हैं, बट जो बड़े बड़े ओलंपिक्स होते हैं ना, बड़े बड़े ओलंपिक्स में इफ़ यू गो यू विल सी दैट दिस गेम विल नॉट गो ओनली फॉर वन डे. दिस गेम इज़ नॉट फॉर वन डे. ओके इसके लिए आपने 3-4 days का मतलब यू हैव टू अपियर टिल 3-4 days. आपने 3-4 days तक आपने रहना है. ओके तो ये जो गेम्स होते हैं ये एक दिन में ही ख़त्म नहीं होते हैं, ये 3-4 दिन बाद ख़त्म होते हैं. ओके तो उस एक दिन का फाइनल इवेंट आ गया था और लास्ट रेस शुरू होने वाली थी. लास्ट रेस जो है वो शुरू होने वाली थी. और लास्ट रेस कौन करने वाले थे,
नौ छोटे छोटे प्लेयर्स करने वाले थे, नाइन स्मॉल प्लेयर्स दे आर गोइंग टू डू द, ज्यादा बन गया, दे आर गोइंग टू डू द लाइक रेस, राइट? लेट्स मूव टू द नेक्स्ट चेंजर गाइस, आई होप दिस इज क्लियर टू यू, ओके? नेक्स्ट, द लाउड स्पीकर कॉल्ड आउट द नेम्स ऑफ द रनर्स, द 100 मीटर द रेस टू बी रन, और जो लाउड स्पीकर होता है, ये लाउड स्पीकर जो है वो लोगों के नाम को बुलाता है, नाइन प्लेयर्स को बुलाता है, नाइन प्लेयर्स के नाम को बुलाता है, ओके? नाइन छोटे छोटे प्लेयर्स को बुलाता है, ओके? द 100 मीटर द रेस टू बी रन, कितनी मीटर रेस होनी थी, 100 मीटर क्वेश्चन आ सकता है, ओके? यू नीड टू रिमेंबर, 1 मीटर, 100 मीटर, 1 मीटर नहीं, सॉरी मैं क्या बोल रहा हूँ, 100 मीटर की रेस को रन करना था उन नाइन प्लेयर्स को, ओके? एंड नाइन यंग एथलीट्स स्टूड देयर डिटरमाइंड एंड पोइज्ड फॉर द साउंड ऑफ द गन, और जो नाइन एथलीट्स हैं, जो नाइन प्लेयर्स हैं, वो बिल्कुल डिटरमाइंड मतलब बिल्कुल अपने अंदर एक फेथ लेकर, अपने अंदर एक फेथ लेकर खड़े हो गए कि हाँ हम तो जीतेंगे इस बार, हम जीतेंगे ज़रूर, राइट? इस बार मतलब सब अपने अपने बारे में जीते, अपने अपने बारे में सोच रहे हैं कि इस बार मैं ज़रूर जीत कर जाऊँगा, इस बार मैं ज़रूर जीतूँगा, ओके? क्योंकि उन्होंने बहुत हार्ड वर्क किया था इसके लिए, इस रेस के लिए उन्होंने जो हार्ड वर्क किया था, उन्होंने बहुत हार्ड वर्क किया था, राइट? एंड पॉइज्ड फॉर द साउंड ऑफ द गन, एंड पॉइज्ड का मतलब होता है एक तरीके से यहाँ पे बैलेंस होना, बहुत मतलब एक पोजीशन ले लेना, है ना, बिल्कुल रन करने की एक पोजीशन ले लेना. इफ आई एम हैविंग अ पोर्ट्रेट आई विल शो, जस्ट वेट, यहाँ पर नहीं है, ओके? नहीं है इधर, ओके? तो बूस्ट पॉइज हो गए, पॉइज का मतलब यहाँ पे क्या बताया था मैंने, एक मतलब एक पोजीशन ले लेना, जैसे कि जस्ट यू पॉन्डर अबाउट अबाउट योर सेल्फ व्हेन यू ऑल गाइस वर इन स्कूल, ओके? अभी भी स्कूल में ही है. सो व्हाट हैपेंड, तो जब लोग आप सॉरी जब आप लोग स्कूल में थे, तब आप लोग जब आप लोगों की रेस होती है तो गेट सेट को, जब टीचर बोलता है गेट सेट को, ओके? गेट सेट मतलब एकदम आप पोजीशन में हो जाते हैं ना, उस पोजीशन में भागना है अब. तो इसी तरह की पॉइस का मतलब एक पोजीशन ले ली थी उन लोगों ने, फॉर द साउंड ऑफ द गन, किस लिए, गन की आवाज़ सुन मतलब गन की आवाज़ सुनते ही वो लोग भागने के लिए उन्होंने पोजीशन ले ली थी कि हाँ जैसे ही गन शाउट होगी, ओके? जैसे ही गन की आवाज़ होगी वैसे ही हम भागेंगे, ओके? सो दिस वॉज योर थर्ड स्टैंजर, लेट्स गो टू द नेक्स्ट स्टैंजर. द सिग्नल वॉज गिवन, द पिस्टल एक्सप्लोडेड, द सिग्नल वॉज गिवन, द पिस्टल एक्सप्लोडेड, सिग्नल दे दिया गया था कि अब आपने पिस्टल को एक्सप्लोड करना है, तो और पिस्टल को एक्सप्लोड कर दिया गया था. पिस्टल यहाँ पे पिस्टल का मीन है गोली, ओके? जो बंदूक में गोली होती है ना उसे, एक्सप्लोड का मतलब यहाँ पे चल छोड़ दी गई थी, ओके? लीव लेफ्ट कर दिया गया था, छोड़ दी गई थी फ्रॉम द गन, ओके? एंड सो डिड द रनर्स ऑन हियरिंग द साउंड, और रनर्स उसकी साउंड सुनने के बाद भागने लगे, ओके? जो रनर्स हैं वो उस बंदूक की आवाज़ सुनने के बाद तुरंत रन करने लगे, पर जो सबसे छोटा पर्सन था, ओके? जो सबसे छोटा प्लेयर था, दैट ही स्टम्बल्ड एंड स्टैगर्ड, स्टम्बल्ड और स्टैगर्ड का मतलब लड़खड़ा कर गिर गया, स्टम्बल्ड और स्टैगर्ड का मतलब यहाँ पे क्या है, लड़खड़ा कर गिर जाना, ओके? जो सबसे छोटा पर्सन था वो स्टम्बल्ड और स्टैगर्ड, एज यू कैन सी इन दिस पोर्ट्रेट, ओके? जस्ट इमेजिन कि ये सबसे छोटा है, ये सबसे स्मॉलेस्ट प्लेयर है, इज द स्मॉलेस्ट प्लेयर, ओके? तो ये स्टम्बल्ड हो जाता है, स्टम्बल्ड मीन्स लड़खड़ाना, लड़खड़ा कर गिर जाना, ओके? एंड स्टैगर्ड, स्टैगर्ड मीन्स अपना एकदम से बैलेंस खो देना, राइट?
एंड ही फेल ऑन हिज नीज टू द ग्राउंड, और अपने घुटनों के बल वो ग्राउंड पे गिर जाता है. ओके अपने घुटनों के बल वो ग्राउंड पे गिर जाता है. नेक्स्ट, ही गेव आउट अ क्राई ऑफ फ्रस्ट्रेशन एंड एंग्विश, और गुस्से से वो फ्रस्ट्रेट होके, क्योंकि ऑब्वियसली यार उसने भी बहुत मेहनत की होगी, ऑब्वियसली ही ऑल्सो डिड सम एफर्ट. ओके उसने भी बहुत एफर्ट किए होंगे अपने लिए, है ना. देखो कितने भी प्लेयर्स हों, सारे प्लेयर्स अपने अपने जितना उनसे हो सकता है उससे उससे ज़्यादा ही एफर्ट्स करते हैं, उससे ज़्यादा ही मेहनत करते हैं कि किसी तरीके से हमारा नंबर आ जाए, किसी तरीके से हम फर्स्ट आ जाएं. उसके लिए जो प्लेयर्स होते हैं वो सारी मेहनत करते हैं, राइट. पर जब आप सोचिए उसने इतनी मेहनत की होगी और वो गिर जाता है तो उसकी क्या कंडीशन होगी. ही फ्यूरियस हो जाता है, फ्यूरियस. फ्यूरियस हो जाता है, वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है. ही गेव आउट अ क्राई ऑफ फ्रस्ट्रेशन, फ्रस्ट्रेशन मतलब और फ्रस्ट्रेट हो जाता है कि मैं क्यों गिर गया. एंड एंग्विश, एंग्विश का मतलब होता है बहुत ज़्यादा लाइक बहुत ज़्यादा गुस्से से, इसका मतलब भी बहुत ज़्यादा पेन आप कह सकते हैं, लाइक इट्स समथिंग रिलेटेड टू पेन, है ना. बहुत फ्रस्ट्रेट होके और बहुत ज़्यादा पेन में, पेन किस चीज़ का, उस मतलब उस टाइम पर उसके वो जब गिरा था तब उसके किसी बॉडी में पेन नहीं होता, उसके माइंड में, उसके हार्ट में जो पेन था कि मैंने इतनी मेहनत की और मेरी सारी मेहनत बर्बाद हो गई. हिज ड्रीम्स एंड हिज एफर्ट्स डैश्ड इन द डर्ट, उसके जितने भी ड्रीम्स थे, ऑब्वियसली एक प्लेयर जब भी एक प्लेयर आता है फील्ड में तो अपने साथ कुछ ड्रीम्स लेके आता है, राइट. अपने साथ ड्रीम्स लेके आता है, ऑब्वियसली कोई भी आए, कोई भी प्लेयर आता है जब उतरता है मैदान में तो अपने साथ एक ड्रीम ज़रूर लेकर आता है कि आज मुझे जीतना है, आज मुझे जीतना है ना. और जब आप हार जाते हैं तो सोचिए आपकी जितनी भी मेहनत होती है वो सब मिट्टी में मिल जाती है, तो इसका मतलब यही है कि उसकी जो जितने भी एफर्ट्स थे, जितनी मेहनत थी उसकी, वो सब किस में, मिट्टी में मिल गई थी. डैश्ड इन द डर्ट का मतलब है मिट्टी में मिल जाना. ओके मिट्टी में मिल गई थी उसकी जितने भी एफर्ट्स थे, जितनी भी उसकी मेहनत थी. बट एज श्योर एज आई एम स्टैंडिंग हियर टेलिंग द स्टोरी नाउ इट्स अ स्ट्रेंज वन, वॉट अकर्ड नेक्स्ट. अब जो ये हैं इसके जो भी इसे सुना रहे हैं लाइक पोएम को, ओके डेविड रॉथ हैं वो क्या कहते हैं. डेविड रॉथ कहते हैं कि जैसे कि मैं अभी आप लोगों को स्टोरी सुना रहा हूँ, जैसे कि आप लोगों को मैं स्टोरी सुना रहा हूँ, मुझे पूरा विश्वास है कि अब मैं जो कहने वाला हूँ उसे सुनकर आप लोग बहुत ज़्यादा हैरान हो जाएंगे, आपका जो बिहेवियर होगा बहुत स्ट्रेंज होगा. ओके जो मैं अब कहने वाला हूँ उसे सुनकर आप लोगों का बिहेवियर बहुत ज़्यादा स्ट्रेंज होगा. क्या कहने वाले हैं, हम सबको पता है क्या कहने वाले हैं वो, राइट. द 8 अदर एथलीट्स स्टॉप्ड इन देयर ट्रैक्स, जो 8 अदर्स एथलीट थे वो अपने अपने ट्रैक पे जहाँ से वो डॉल रहे थे अपने अपने ही प्लेस पे वो लोग रुक जाते हैं. ओके द वन हु हैड ट्रेंड फॉर सो लॉन्ग टू कंप्लीट वन बाय वन दे टर्न्ड राउंड एंड केम बैक टू हेल्प हिम, जो कि इतने सालों से मेहनत कर रहे थे भागने के लिए, रन करने के लिए, वो सब रुक जाते हैं, वो सब उस टाइम पे रुक जाते हैं और दोबारा लौट कर उस यंगेस्ट पर्सन को उठाते हैं, उसकी हेल्प करते हैं. ओके एंड लिफ्टेड द लैड एंड टू हिज फीट, और उस लैड का मतलब यहाँ पे हो गया बॉय. ओके उस बॉय को, उस पर्सन को अपने पैरों पर, उसके खुद के पैरों पर उठाते हैं, उसे मतलब सहारा देते हैं, राइट. जैसे आप इस पोर्ट्रेट में दे सकते हैं, ओके इस तरीके से सब सहारा देते हैं, एक दूसरे के हाथ पकड़ते हैं सब एक दूसरे का. देन ऑल 9 रनर्स ज्वाइन हैंड्स एंड कॉन्टिन्यू, और तभी 9 के 9 रनर्स कॉन्टिन्यू करते हैं अपनी रनिंग को, ओके एक दूसरे का हाथ पकड़ कर. द 100 मीटर रिड्यूसेस टू अ वॉक, और जो 100 मीटर की रेस होती है ना वो एक वॉक में, जो रेस करने वाले थे अब वो वॉक में कन्वर्ट हो गई. पहले तो वो लोग रेस करने वाले थे, राइट, अब वो लोग वॉक कर रहे हैं एक दूसरे का हाथ पकड़ के,
उस सबसे यंगेस्ट प्लेयर को लेकर एक दूसरे का हाथ पकड़ कर वो लोग वॉक कर रहे हैं. ओके एंड द बैनर अबव दैट शो स्पेशल ओलंपिक कुड नॉट एवर बीन नियर द मार्क. मतलब जो बैनर होता है, बैनर का मतलब यहाँ पे हो गया जो वो आपने क्रिकेट में देखा होगा उस पर एक टीवी लाइक लगा होता है राइट, जिसमें सब रन्स वगैरह दिखाते हैं लोगों के कि इन्होंने इतने रन बनाए, इन्होंने इतने रन बनाए, इन्होंने इतने रन बनाए, मतलब सारी इन्फॉर्मेशन पीछे दिखाते हैं उस पर. ओके ऐसे ही उधर बैनर लिखा था, उस बैनर पे क्या लिखा था गाइस, उस बैनर पे लिखा था स्पेशल ओलंपिक. स्पेशल ओलंपिक उस पर लिखा था, इस बैनर पर क्या लिखा था, स्पेशल ओलंपिक लिखा था. कुड नॉट हैव बीन नियर द मार्क, जो कि मार्क के पास में नहीं कहा जा. ओके मतलब और कुछ नहीं कहा जा सकता, इससे ज़्यादा स्पेशल ओलंपिक और कोई नहीं हो सकता. पोएट कह रहे हैं कि इससे ज़्यादा स्पेशल ओलंपिक और कोई हो ही नहीं सकता. इसमें क्या दिखाया गया है अभी मैं बताऊँगा क्या दिखाया गया है. लास्ट स्टैंजा पे आ जाते हैं. लास्ट स्टैंजा कह रहा है दैट्स हाउ द रेस एंडेड विद 9 गोल्ड मेडल्स. और कैसे रेस एंड हुई 9 गोल्ड मेडल्स के साथ, मतलब सबको एक एक मेडल मिला. क्यों मिला सबको एक एक मेडल, बिकॉज दे कोऑपरेट ईच अदर, एक दूसरे को उन्होंने कोऑपरेट किया. बिकॉज ऑफ कोऑपरेशन एक दूसरे को उन लोगों ने कोऑपरेट किया, एक दूसरे को संभाला उन लोगों ने. ओके ये पोएम किसके बारे में, ये पोएम कोऑपरेशन के बारे में. ये पोएम जस्ट वेट एम्पथी के बारे में है. ये पोएम एम्पथी के बारे में. व्हाट इज एम्पथी, एम्पथी क्या होता है, व्हाट डू यू मीन बाय एम्पथी, एम्पथी का मतलब क्या होता है. एम्पथी का मतलब होता है किसी दूसरे की फीलिंग्स को समझना, टू अंडरस्टैंड. मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, जस्ट वेट. एम्पथी मीन्स to understand sorry others feeling, what they feel, what is their ponderation. okay उस चीज को समझना आपका क्या होता है, empathy होता है. right so I hope now you get an idea what is empathy. okay they came to the finish line holding hands still. वो finish line पे आ जाते हैं एक दूसरे का हाथ पकड़ के. and the banner above the show 9 smiling faces. और ऊपर का जो banner होता है, पहले उसने क्या दिखाया था, पहले क्या दिखा रहा था, special olympic लिखा हुआ दिख रहा था उस banner पे. अब क्या दिख रहा है, अब 9 smiling faces दिख रहे हैं, इन 9 athletes के हंसते हुए चेहरे दिख रहे हैं. सेट मोर देन दीज वर्ड्स एवर विल, सेट मोर देन दीज वर्ड्स एवर विल. व्हाट इज दिस, कौन सी फिगर ऑफ स्पीच है, रिपीटेशन. सबको पता है रिपीटेशन है, रिपीटेशन है. ओके इट इज रिपीटेशन. तो यहाँ पे क्या कहा गया, सेट मोर देन दीज वर्ड्स एवर विल, मतलब ये जो फीलिंग थी ना, ये जो दिख रहा था, ये शब्दों में बयां नहीं हो सकता. इट कैन नॉट बी एक्सप्लेन्ड बाय द वर्ड्स. ओके मतलब शब्दों से जो वो काम उन लोगों ने किया था ना, इन 9 एथलीट्स ने जो काम किया था, वो वर्ड्स में एक्सप्लेन नहीं हो सकता. पोएट क्या कहना चाह रहे हैं, जो ये वर्क किया गया इन 9 एथलीट्स के थ्रू, ये वो ये शब्दों में एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता. वी कैन नॉट एक्सप्लेन इट इन टू वर्ड्स. ओके एंड दिस इज हाउ दिस टाइटल इज फ्रूटफुल, दिस टाइटल इज ट्रूथफुल. राइट 9 गोल्ड मेडल्स, इसलिए 9 गोल्ड मेडल्स मिले थे. क्यों मिले थे, क्यों मिले थे 9 गोल्ड मेडल्स, यहाँ लिख देता हूँ मैं. कोऑपरेशन की वजह से, कोऑपरेट किया एक दूसरे को, हेल्प की एक दूसरे की,
एम्पथी दिखाई, एक दूसरे को एम्पथी दिखाई, सिंपथी दिखाई, सिंपथी दिखाई एक दूसरे को, ओके, हेल्पफुल रहे, एक दूसरे की तरफ हेल्पफुल रहे। ये सारे पॉइंट्स हैं, दीज आर द पोस्टुलेट्स, ये सारे पॉइंट्स हैं, ये पांच पॉइंट्स इस पोएम को अच्छी तरीके से शो करते हैं, ओके, ये पांच पॉइंट्स हैं जो इस पोएम को अच्छी तरीके से शो करते हैं, ओके। सो दिस वाज योर लास्ट स्टैंजा, लेट्स सी द क्वेश्चन ऑफ द डे, लेट्स सी द क्वेश्चन ऑफ द डे, व्हाई द ओलंपिक वाज स्पेशल ओलंपिक, पांच मार्क्स का क्वेश्चन है, पांच मार्क्स का क्वेश्चन है, आंसर दो, व्हाई द ओलंपिक वाज स्पेशल ओलंपिक, गिव मी द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन, व्हाई वाज द ओलंपिक स्पेशल ओलंपिक, क्यों लिख कर आया था बैनर में स्पेशल ओलंपिक है, बहुत ही ईजी आंसर है, पांच मार्क्स का आंसर है, देना है आपने, ओके, नेक्स्ट, यप, सो दैट्स इट, हैव अ गुड डे, बाय बाय गाइस, एंड आई होप दिस इज लाइक दिस पोएम इज एज गुड एज द अदर्स वन, ओके। और एक बात और, ये लास्ट पोएम थी आपकी, दिस वॉज द लास्ट पोइट्री, ओके, दिस वॉज योर लास्ट पोइट्री ऑफ द ट्रेजर ट्रोव, ओके, सो दैट्स इट, हैव अ गुड डे, बाय बाय, स्टे ट्यून्ड, ओके, सो योर पोइट्री, ट्रेजर ट्रोव का तो मैंने पूरा फिनिश कर दिया है पोइट्री वाला पार्ट, ओके, लेट्स कम टू द स्टोरी पार्ट, अब स्टोरी पार्ट पे आते हैं, ओके, सो दैट्स इट, बाय बाय, स्टे ट्यून्ड फॉर मोर वीडियोज, इफ यू लव दिस वीडियो डोंट फॉरगेट टू गिव दिस वीडियो अ बिग थम्स अप, सब्सक्राइब माय चैनल, प्रेस द बेल आइकॉन, बाय गाइस।